हेलो दोस्तों, आज का यूट्यूब चैनल सुनने के लिए आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों, आज का मेरा टॉपिक है दोस्तों, बीनो कफ हर्बल कफ सिरप है। इसके बारे में थोड़ा बताएंगे आपको। ये इससे ज़्यादा रिलीफ हो रहा है खांसी। दोस्तों, आप लोग इसको ज़रूर पिएं। और मेरा ये वीडियो सुनने से पहले अगर पसंद आ रहा है तो इसको ज़रूर सब्सक्राइब करें दोस्तों, क्योंकि सब्सक्राइब करने से आप लोगों को इसका नोटिफिकेशन पहले प्राप्त हो जाएगा। इसके बाद टॉपिक के बारे में आ जाते हैं दोस्तों, अपने वीडियो के बारे में। इसका नाम है बीनो कफ हर्बल कफ सिरप। खांसी मिटाएं बिना सुलाएं। इसको पिएं दोस्तों सुबह और शाम। ये सूखी खांसी में काम करेगी और बलगमी खांसी को ये निकालने की अचूक दवा है दोस्तों। इसको ज़रूर पिएं दोस्तों, क्योंकि ये कफ को निकालेगी, सूखी खांसी को निकालेगी। जो खराश हो रही है, सोने पे आवाज़ शाय शाय करती है, उसके लिए ये ज़्यादा बेनिफिट है दोस्तों। इसको ज़रूर पिएं। इसको पीना कैसा है, पीने के बारे में थोड़ा सा बताते हैं आपको। इसमें एक ढक्कन है ऊपर पड़ा हुआ, इसी से एक ढक्कन सुबह और एक ढक्कन शाम को पीना है। और इसको ज़रा बगैर पानी मिलाए अगर पिएंगे दोस्तों तो इससे ज़्यादा बेनिफिट होगी। इसको दोस्तों पिएं ज़रूर और आजमाएं। इसको थोड़ा बताते हैं इसके बारे में, क्या क्या घटक पड़ा हुआ है दोस्तों। थोड़ा सा आपको बता देते हैं। इसमें अदरक पड़ा हुआ है, थोड़ा सा ऐसे बताना जैसे पड़ेगा, पता नहीं चल रहा है क्या क्या है। ये लीजिए आपको अध डोसा पड़ा हुआ है, वसिका कंटकारी पड़ा हुआ है दोस्तों। इसमें कंटकारी पड़ा हुआ है, सीरस पड़ा हुआ है दोस्तों, और मधुयष्टि पड़ा हुआ है, और इसमें हल्दी पड़ा हुआ है दोस्तों। हल्दी के बाद साठी पड़ा हुआ है दोस्तों, और पेस्टोसिका पड़ा हुआ है, पेस्टोसिका पड़ा हुआ है, और भृंगराज पड़ा हुआ है, सौंठी पड़ी हुई है जी, और पीपली पड़ा हुआ है दोस्तों, और मिर्च भी पड़ी हुई है, काली मिर्च पड़ी हुई है, काली मिर्च पड़ी हुई है दोस्तों, और लौंग पड़ा हुआ है, रसना इसमें पड़ा हुआ है, लौंग से टोका पड़ा हुआ है, शुगर की पड़ा हुआ है। इसमें कुछ इतने आइटम पड़े होने से इसकी विशेषता बढ़ गई है दोस्तों। इसको पिएं और इसको ज़रूर आजमाएं दोस्तों। अपने दोस्तों को शेयर करें आगे। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।